अंदर बिल्लियां बहुत ध्वंस हो रहा है खाने नु यार देखो बिल्ली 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 शाह कोट दो फेसबुक शाह कोट दो वेलकम बैक टू योर फॉर आज फजे फजना साइकिल सीधा उमा भाई को गड्डी बनवान गड्डियां साडियां बढ़िया पैन मैं आके लेदर पर लेकिन उन्हें के लेदर दा मसला नहीं मसला पता नहीं केड़ी शय ते केड़ी शय सब पता है सारे बना दो सारी ब्रेक लगे यो है देखो चांगे 70 ये 70 आइटम ये 70 ये होता हैजा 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 आइटम लेची नहीं शुमार खाड़ में पता कहना मार्केट टीचर हैजा नवी कंपनी है हाली में तोरी शादी खावनी है ये मैं सबूत बनाई मैं ना तोरी शादी के बाद सोचे से कैसे ना करजा ठीक हो गया इधर फोन के घर लेदर कंसेप्ट क्यों उनका मसला थोड़ा कुन्या के अगर नमे लेदर पैसों लेदर तो फेंक के खराब थी वैसा वहां के जले गवाई शर्ट पे वैसे ता वहां ताश मार दे गरी बना दी तो गवाई शर्ट पे पीछे तो शर्ट करवा से तो ऐसा कुछ चाहिए था भाल का वो लेदर करना पवेत क्या फायदा है ए मियां गड्डी हम वे शे तो सही लगदी है हुन बैग से तो सही लग रहा फिट थी गई है ओके जरा तो वो लेदर नहीं पाता था ना कोई हो पाता तो मियां गले तो बोले तो खराब थी ना बता सब बिया भया ले देना हैं वो गरारी शर्ट ने पाट गरारी शर्ट ने पाट ना कल पैसे हैं कितने 1500 कम से कम उन्हें पाखे हम 500 करे हमारे जाके उन्हें घुमाया कि उन्हें के 500 काम नहीं किया सब वही दुकान चाड़ू ना तो आके उन्हें इतनी प्यारी देख ने तो आके मम्मी क्या शानू से खाली खड़े किए शानू तब क्या खड़े भेजो ये मां शानू से देना खड़े भाई मां दा फोन है पर आमन देखो यस आंदे पैन मोमेंट क्यों देख सकते मां ना तक बहुत हाल चाल दे सुकेड़ा हाल चाल ओए शानू आया था अभी तो शानू चवाया वाला ना दिमाग में ओ तगन लगे जिनो छोटी कितने तड़ी तेरे खपई छोटी अच्छा जुल दे 1 मिनट फिर दे पहुंच गया सा घर घर पर बाद अम्मी आके बेचारे बिस्तर में बिस्तर बिछा देना तो बिस्तर बिछाने के बाद मिलते हैं इंशाल्लाह और मैं लगता है व्लॉग छोटा मारते तो वजह है कि व्लॉग लेट शुरू की तो उमा भाई तो तुम तक सारे मोटरसाइकिल चंगी तरह बड़ा आई थी और अल्लाह को मोटरसाइकिल परफेक्ट थी गई झाड़ छोड़ के जो टिड़न अल्लाह पास से पीछे और कैसे भैया कमाने से करवेस ना था ना करवेस मोटरसाइकिल लाड़े वैसे गए जो पैसा वही पर ना मौत गंदा मोटरसाइकिल गिच्ची गुच्ची जलता ही बात है चलो खैर कोई गाल नहीं बस अपना मोटरसाइकिल अपना नुकसान क्यों कहूं पंजा खैर बस अम्मी तो बिस्तर को व्यस्त तो दिखाना ये थबासु गद्दा शदा बिछावने ये देख व्यस्त ये पन गद्दे ये दो गद्दे बिछावने उनके बाद मेरे बिस्तर ओके डन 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 ये बाहर से सपाड़े आगे में ये पाला है आगे पे ने खर खर बिस्तर से ने पाला का कहानी किथा पाला किथा पाला है मैं मोटरसाइकिल से ना मैं पत्ते जा मोटरसाइकिल चलावना सीधा मुंह ते वापोनी में सीधा बस बंदा क्या करे खैर कोई गाल नहीं अल्लाह मालिक तो ढेर दुआ करनी अल्लाह खैर करे सो से टोल सके सेहत अता करे इथे थोड़ा बड़ा काम खड़का के उनके बाद मिलते हैं एक यस बिहार तक घूमते फिरते पहुंच के घर गोलियां घेरना है मिलियां बस वो जन रश बहु उठा वो बंदा क्या करे गोले छुला घेना है घेना है बस लोग छोटा बना के थे आए तो सुन आए गए हैं तो लोग बढ़िया सही छोटा छोटा बड़े बस पता क्या करे मतलब सब बस कर मैं क्या करे जरूर ऐसा YouTube वाले तो मिल तो गुड़े पकड़ा के पेड़ पकड़ा वो सब्सक्राइब दबाओ कथने तक आज तो बात शायद मैं सोच रहा फेसबुक पे वीडियो अपलोड कर कम MB दी बनाऊं तो अपलोड कर 600 MB दी वीडियो होने कम से कम 600 MB दी बस आप 600 MB कितना ज्यादा होंगे एक में ये 9 मिनट दी 600 MB दी फेसबुक का एरर दे रहे थे हम ये अपलोड नहीं कर सकते बड़ी वीडियो आए तो मैं आज तो बात वीडियो लंबी हो सी लगे घाट MB से क्वालिटी शायद लो होगा क्वालिटी मेरे को वाईफाई सही पे कर पैकेज और खरीद वहां क्या करे बता तो ये बिल्ली नहीं खाने भैया ये देखो बस बिल्ली बैठी है ये देखो ये बिल्ली ओए बिल्ली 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 गल गई बिल्ली भाग गई यार ए कुल्ली ए फकीर दी ते घर हुबदा ए अल्लाह मिठो नहीं लाना ए कुल्ली ए फकीर दी ते घर हुबदा ए मिठो नहीं लाना धोंद दिखावा है कौन वे फॉल बड़ा फॉल धोंद है बाहर निकला ए देखो तो चेक कर सकते हो कितनी व्यस कितनी धोंद पानी भी तो चेक कर सकते हो 1 मिनट अभी मैं धोंद दिखाई हूं 1 मिनट
व्यास तक मैं चेक कर कितनी धुंध है तो आप देख सकते पे व्यास तो ज्यादा कोड धुंध पर बैठा फाई व्यास देखो ए कशा देसी नहीं पे व्यास देखो ए चेक को जो है धुंध है व्यास धुंध पता नहीं तो कशा नहीं जल्दी पे का नहीं जल्दी पे देखो व्यास मेरे हाथ दे आप दिखाए देखो ए व्यास कशा ना था नहीं पे धुंध ठा फाई कोड इतनी धुंध की नहीं पे कोड तो इतिहास में सबसे ज्यादा धुंध आज पड़ा ही है बस ठड्डे थी मैं हुन थक पे आया व्यास अम्मी से नहीं बैठी है मैं वेना पिया ये धुंध ठा फान शहावन ठोंड दे हुई ये कर मैं अपना हाथ दिखा तो रिजल्ट सही से नजर आवे देखो वैसे मैंने निकल हाथ है गोलमोल जो मैं निकल गोलमोल धुंध है जो ठा फाई व्यास तो दुआ करने धुंध खत्म थी देह निकले ठंडे मौसम थी तो अंदर बिल्लियां बहुत धुंध सक दुआ खाने व्यास देखो दूध बिल्लियां बने बैठे ए देखो व्यास दुआ सुत्या पर निंदा कोटी पान और सामने चलो समाडे वो सब आई उतांग से कहते ढेगा तांके से उठी का मियां में उतांग का संसा कोई असा बात को आवन ऐसा कोई का छते बेस मान जाना कहता के उल्सन बदे ये तुसे एहसास किता को एजी जा गोलो देते से साम सगन सारे डब्बा पाए थे सुकून साया सुत्या पिया निंदा कुटन ये एलसीडी हसन ढाना नहीं सब पहले पते भाई आप ही खड़ा ताकि उत्तो कबल पिया ता छत मिट्टी छटी ना आवे कश ना आवे या तुसे ऐसे काम कर देखो छोड़ी कितनी छोड़ लगदी बेटी गुलू दे नहीं बैठी है बिले तू मेरी वीडियो जाके मशहूर थी जैसे ठीक है वाह दिया हाँ मशहूर तो मैं हुआ थी मनी हाँ वाह दिए तेरी वीडियो में मशहूर होती थी ये गाल बिलियन बंदा क्या आके आए बात बिलियो वेलकम बैक टू व्यूअर्स नेक्स्ट डे व्यूअर्स कल माशा तो स्कूटर में पूरा बनवाया शहा किती से मेरे बस बंदे में छोटे मोटे काम करने वो तो शाम बहुत ज़्यादा थी गई बात तो कितने आ माने से कि मैं कल वक्ती भी लोग शुरू नहीं किया आज इंशाल्लाह वक्ती भी लोग शुरू कर सुहा शेफ कर इसमें कल मैं मोटरसाइकिल बनवाया है मोटरसाइकिल ज़्यादा शुक्र खर्चा घाट था आज ये भी मैं तो खर्चा ही घाट था लेकिन बढ़ गया चंगा बन गया शुक्र और बगे का शेर का इतिहास ठीक लग दिए पप्पू लग दिए बाला जना पैसे से उठ में खाई सेट पर इंशाल्लाह ढेर दुआ करने अल्लाह ताकू तो पीक दिया था चंगी शिक्षा गड्डी बनवा सकूं जे सारी बर्दाश्त करे ना तो ना क्या यार ढोल में दाना क्या होता हाँ उमर भाई ने दियो तन और बनवाइए ऐसा बढ़िया से बढ़िया ऐसा बढ़िया से पैसे बहुत सारा काम है चलो खैर बस अल्लाह मालिक है बस इतना ही करना है ब्लॉग दा एंड उम्मीद तो साडा ब्लॉग अच्छा लगा सके तो सब्सक्राइब कर लाइक कर शेयर कर बात में सुन नए ब्लॉग डाल आज द ब्लॉग बड़ा छोटा में को लगता ये है बल्कि लगता क्या 5-6 मिनट का बड़ा मैक्सिमम बस मतलब क्या करे हूँ सो ढेर दुआ करनी अल्लाह खैर करे इस वीडियो तो दिखा हाल बहुत अच्छा इकट्ठे की थी खाना वो नए ब्लॉग रिपीट ना करे सकता हम देखो था ये देखो ऐसे हाथ इकट्ठे सही पिए रात ही शायद सारे को ये बारिश जैसे तो चेक कर सकते हो देखो ये फुल सिन्नर थे अब टॉप है रात में लगता है मैं शायद बारिश हुई लेकिन मैं को लगता बारिश ही हो गई जब तक हम मौसम दिखे ना सब कोड तो वेदर क्यों है ये देखो फुल बादल थप्पे खाने हलना ना है किंतु कल धूप निकली आज कल निकली शाम को तो है बड़ी अड़ी है ये धूप निकली है कल बस ये धूप निकल तो ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कल धूप निकली है आज ऐसा कपड़े वगैरह धोने नहा शे करनी है लेकिन धूप निकली करनी बंदा किदे मने चलो अल्लाह खैर करे सी व्यवस्था भी तो ढेर दुआ कर सारे कहते हैं अल्लाह पाक कामयाबी दे अल्लाह पाक मुसीबतों को दूर रखे अल्लाह पाक कहीं भी दुख शोक ना दे अल्लाह पाक मेरे अब्बू हुसैन रजा दे अल्लाह पाक मुझे मुसीबत दे ढेर दुआ कर अल्लाह पाक यूट्यूब चैनल पे जल्दी 1K सब्सक्राइबर पूरा करवावे दूसरा करवा 1K सब्सक्राइबर जरूर जल्दी 1K सब्सक्राइबर करवाने बाद पार्टी कैसे वडी पार्टी होसी अब पार्टी मतलब जी तो साडी ये बर्दाश्त कर तुझे पार्टी करनी है लंबी पार्टी करनी है ढेर से दुआ करनी है बस भाई सही करने पे आज ब्लॉग एंड उम्मीद है सदा ब्लॉग अच्छा लगा सब्सक्राइब कर लाइक कर शेयर कर बात में सुनना ब्लॉग बाय बाय टा